एक कुतिया फोन पर बात करते हुए खाना बना रही है। फिर कुतिया बहुत सारे अंडे लाती है और उन अंडों को उबालकर ऑयल में डालने लगती है। कुतिया फोन पर हंसते हुए खाने में बहुत सारा नमक डाल देती है। उधर खाना जलने लगता है और कुतिया अभी भी फोन पर बात कर रही होती है। पीछे एक जहरीली छिपकली खाने में गिरकर मर जाती है, लेकिन कुतिया को इसकी बिल्कुल खबर नहीं होती। छिपकली खाने में पड़ी रहती है और कुतिया फोन पर बात करती रहती है। कुतिया छिपकली वाले खाने को मिलाने लगती है और फिर खाना उठाकर ले जाती है। वह खाना डाइनिंग टेबल पर रख देती है। उधर कुतिया का हस्बैंड और बेटा दरवाजे की बेल बजाते हैं। कुतिया दरवाजा खोलती है और कहती है कि मैंने तुम्हारा फेवरेट खाना बनाया है। फिर कुतिया उन्हें खाने की मेज पर आने को कहती है। कुतिया कहती है कि तुम लोग खाना खाओ, मैं पानी लेकर आती हूँ। बाप बेटा मजे से खाना खाने लगते हैं। इधर कुतिया पानी जग में डालती है। इसी दौरान दोनों बाप बेटा वॉमिटिंग करने लगते हैं।